गिनती करना, ठीक है? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ट्यूब से गाइस, और पूरे 8 टन का वजनी रोड रोलर। तो शुरू करें। इसके ऊपर रोड रोलर चलाए उससे पहले आपको इस वीडियो को लाइक करना है। 1 2 3। अभी भी कुछ ट्यूब्स बच गए हैं। एक काम करते हैं, इसको पीछे रखने पे है यहाँ पर। गाइस यार, इन ट्यूब्स के अंदर आई थिंक टाइटेनियम है यार, मतलब कि 8 टन का रोलर इनके ऊपर चढ़ा है और इनको कुछ भी नहीं हुआ।